अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी आप सब? आई होप सब ठीक-ठाक होंगे, अल्लाह का शुक्र मैं भी ठीक हूँ। और जी यहाँ पे मैं कर रही थी टमाटर सेव। ये जी जो ख़राब-ख़राब टमाटर हैं, थोड़े से जो दाग लगे हुए हैं, आपने वो अलग कर लेने हैं। बिल्कुल भी आपने यानी कि उसमें ये प्यूरी वग़ैरह या जो भी आपने स्टोर करने हैं तो उसमें नहीं इस्तेमाल करने, क्योंकि सारे टमाटर जो है ना वो ख़राब हो जाएँगे, ठीक है ना? तो बस जी यहाँ पे मैं ना टमाटरों को मैंने वा जो अच्छे वाले जो है ना, बड़ी खूबसूरत लाल वाले टमाटर थे, लाल-लाल टमाटर, वो मैंने धो के जो मैंने इसको कट कर रही हूँ, ठीक है? अच्छा, मैं जो टमाटर ना अक्सर जो सेव करती हूँ, मैं शेयर करती हूँ, आसान तरीन तरीके हैं। और ये मैं ऐसे ही ना सिंपली, एक तो तरीका यही है कि मैं टमाटरों को धोती हूँ और जी मैं ऐसे ही कट कर लेती हूँ। और कट करने के बाद जैसे 4-5 टुकड़े किए, 6 टुकड़े किए, ऐसे कट करके मैंने ना थैलियों में डाल के ना मैं रख देती हूँ, ठीक है? और जी दूसरा तरीका ये है कि वो तो इससे भी ज़्यादा ईज़ी वाला तरीका है कि मैं जैसे ही टमाटर आते हैं मैं उनको वॉश करती हूँ। वॉश करने के बाद मैंने जी 5-5 6-6 थैलियों के वो पैकेट बना लेने हैं और आराम से मैंने फ्रीज़ कर देने हैं। ये सबसे आसान तरीन तरीका है, ठीक है? अच्छा, 2 तरीके ये हो गए, तीसरा तरीका ये है जो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ टमाटर प्यूरी का, ठीक है? अच्छा, मैं टमाटर प्यूरी बहुत टमाटर पेस्ट बहुत कम बनाती हूँ। प्यूरी फिर कभी बना लेती हूँ, टमाटर पेस्ट जो है वो बहुत कम बनाती हूँ, ठीक है? उसकी वजह ये है क्योंकि मैं मेरे घर यानी कि वो है सिलेंडर में यूज़ करती हूँ, तो मैं गैस ज़ाहिर-सी बात है बंदे को ख़्याल करना पड़ता है, बचत करनी पड़ती है। अब मुझे ये कोई क्या फ़ायदा हुआ कि मैं अगर 50 रुपए किलो टमाटर लेके आ रही हूँ तो मैं उस पे 150 200 की जो है ना मैं गैस ज़ाया कर दूँ, ठीक है ना? तो इसलिए मैं बहुत कम मैं इस तरह का यानी कि प्यूरी और पेस्ट बनाती हूँ ना। तो बस यहाँ पे आज मजबूरी थी, क्योंकि मुझे एक तो वीडियो शेयर करनी थी, मैंने कहा चलो आपसे वीडियो भी शेयर कर लूँगी। दूसरा जो है ना ये था कि मेरे फ्रीज़र में जगह नहीं थी, तो मैंने टमाटर आ गए थे, बंदा मेरा ले आया, मैं कहा लो जी अब तो मुझे सेव करने पड़ेंगे, इसलिए मैं फिर ना टमाटर प्यूरी बना रही थी। तो बस जी इनको हमने ब्लेंड कर लिया, ब्लेंड करने के बाद जी हमने इसको छान लेना है। और ए मेरे को बड़ी सारी छाननी है तो मैं कह रही हूँ शुक्र है मैंने ये ले ली, इससे बड़े काम आसान हो जाते हैं, आप लोग भी ले लें। अच्छा, तो बस इसे छान लेना है, छान के जी छिलके और जो बीज हैं वो इससे अलग हो जाते हैं, तो आपने वो छान लेने, वो अलग कर लेने। उसके बाद इसे हमने कुक करना है और इसे तकरीबन 20 से 25 मिनट लगेंगे। आपने हाई टू मीडियम फ्लेम पे आपने इसे कुक करना है मुसलसल, यानी कि 5-6 मिनट बाद आपने इसे ना चम्मच हिलाते रहना, ऐ ना होवे थल्ला लग जावे, ठीक है? अच्छा जी, ये तीसरा तरीका है जो प्यूरी का मैं बता रही हूँ। और यहाँ पे मैंने इसमें चीनी भी डाल दी है थोड़ी-सी 1 टेबलस्पून। और ये 3 किलो टमाटर है मेरे पास, 3 से 4 किलो टमाटर, ठीक है? और यहाँ पे मैंने 1 टीस्पून नमक भी डाल दिया और मैंने 2 टेबलस्पून ऑयल डाला है। अच्छा, ये सारी 3 चीज़ें मैंने इसलिए डाली हैं क्योंकि मैं इसे फ्रीज़र में नहीं फ्रिज में रखूँगी, ठीक है? आप इसमें मैंने कोई चीज़ प्रिज़र्व करने के लिए तो कोई डाली नहीं है। ये सारी चीज़ें जो है, एक तो इसका कलर बहुत अच्छा रखेंगी, रेड कलर। दूसरा भी ये है कि ना इसकी लाइफ टाइम भी यानी कि इसका जो है ना वो बढ़ जाएगा, ठीक है? तो बस इसे हम कुक करेंगे, उसके बाद जी प्यूरी हो जाएगी तैयार। और अच्छा, मैं ये देखें जी हो गई प्यूरी तैयार। अगर आपने पेस्ट बनाना है, इसका यही तरीका है, बस क्या है चौथा जो इसका आसान तरीन हल है, इसे मज़ीद थिक कर लेना है, इसे मज़ीद पका लेना है, गाढ़ा कर लेना है। तो बस जी ये सख्त वाला जैसे पेस्ट सा बन जाएगा, तो बस वो हमारा टमाटर पेस्ट तैयार हो जाएगा। ये जी इसकी टमाटर प्यूरी और टमाटर पेस्ट की आपको एक साथ ही मैंने रेसिपी दे दी है। सॉरी जी, यहाँ पे कॉल आ गई थी, मैंने अपने बंदे ਨੂੰ ਕਿਹਾ फिर 2 मिनट बंद कर दो, मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ। ख़ैर यहाँ पे जी इसे जो है ना गाढ़ा से इसका पेस्ट बना लेना है, तो वो जी टमाटर पेस्ट बन जाएगा। बस यहाँ पे मैंने ना जो है ना जार में इसे डाला, प्यूरी है, तो इसे अच्छे से मैं इसके जो किनारे वग़ैरह हैं वो साफ़ कर लूँगी ताकि फंगस ना लगे। अच्छा, इसे मैं 10 से 12 दिन के लिए इसे सेव करूँगी, तो फ्रिज में रखूँगी, ठीक है? अगर आपको लगे कि ये बहुत ज़्यादा है, आप यानी कि 10 से 12 दिन से ज़्यादा हो गए हैं दिन, तो इसे आप फ्रीज़ कर सकते हैं, ठीक है? क्योंकि फिर वो ख़राब हो जाएगी। बस ये मेरी छोटी-सी वीडियो थी। आई होप आपको अच्छी लगी होगी। और ये जी 4 आसान तरीन तरीके हैं टमाटर को सेव करने के। अच्छा, जो लोग कहते हैं कि रबड़ बन जाता है, इस तरह कुछ नहीं होता। मैं हमेशा जो है ना कटिंग बोर्ड पे आराम से वो जो साबुत वाले टमाटर होते हैं वो मैं कट करती हूँ और ईज़िली हो जाते हैं और मैं हांडी में डाल लेती हूँ। ठीक है जी, मिलते हैं किसी और वीडियो में।